students, this is class 9th and today we are going to start new topic, angle sum property of triangle. As you learn in previous classes, the sum of all interior angle of a triangle is 180 degree. In this section, we will try to prove it. Okay, so let's see what is the topic. The topic is angle sum property of a triangle. Okay. In your NCERT book, there are two theorems given related to this topic. Theorem 6.7. Theorem 6.7 says the sum of the angle of triangle is 180 degree. The sum of the angles of a triangle is 180 degree. Okay. So let's see how can we prove it. Solution. So first of all, you will construct the triangle. So how can we construct? In construction, we can write, we drawn two lines, say L and M, where L is parallel to M. Okay. Now we consider one point on L, say A, and two point on M, say B and C, and join them. So you will get a triangle shape. Now you can also consider the angle's name, like 1, 2, 3, 4 and 5. By this diagram, we can easily prove. Okay, so first of all, you will construction. We draw two lines L and M, such that L is parallel to M, and plot a point A on L and points B and C on M and join them. Okay. This is our construction. Now we can write here proof. Okay. So what is our target? Our target is to show the sum of these three angles is equal to 180 degree. But how can we write? Let's see. We can write angle 2 or angle 4 is equal to angle 2. Why? Because of alternate interior angle. Kyun alternate interior angle? Kyunki humne maan liya L is parallel to M. Okay. Say equation 1. Or wait. Here you can also consider angle 5 is equal to angle 3. By the same reason, alternate interior angle. Now we can say this is equation 1. Okay, understood? Then we can write the sum of this angle. Now, angle 1 plus angle 4 plus angle 5 is equal to 180 degree. Why? Because these three angles lie on the same line, so it form linear pair angle or straight angle. Linear pair angles or straight angles. Okay. But from equation 1, you can replace the value of 4 and 5. So from equation 1, we can replace
एंगल 1 प्लस एंगल 2 प्लस एंगल 3 इज इक्वल टू 180 डिग्री. ओके, एट द प्लेस ऑफ एंगल 4 वी कैन राइट एंगल 2, एट द प्लेस ऑफ एंगल 5 वी कैन राइट एंगल 3. आई होप यू अंडरस्टूड एंड हेंस प्रूव्ड. दिस इज द सिंबल ऑफ प्रूफ. ओके, आई होप यू अंडरस्टूड. दिस इज वेरी इजी थियरम. नाउ दिस इज द लास्ट theorem of this chapter, lines and angles. Theorem says if a side of a triangle is produced, then the exterior angle so formed is equal to the sum of the two interior opposite angles. Okay, you can see here, suppose we can draw a triangle, say A, B and C, and we can produce BC from this direction and we can say D. So now what is our target? Our target is to prove 1 2 3 4. हमको प्रूफ क्या करना है? दिस एंगल 4 इज इक्वल टू द सम ऑफ टू अपोजिट इंटीरियर एंगल, दैट इज 1 and 2. ओके, सो हियर वी कैन राइट इन सॉल्यूशन टू प्रूव फ्रॉम फिगर angle 4 is equal to angle 1 plus angle 2. Okay, so let's see how can we prove it. So prove angle 1 plus angle 2 plus angle 3 is equal to 180 degree. By which property we can write? Angle sum property of triangle. Angle sum property of triangle. Okay, now you can also write angle 3 and angle 4. Angle 3 plus angle 4 is equal to 180 degree. By which property? By linear pair axiom. Okay, say equation 1 and equation 2. Now, by Euclid's axiom, things which are equal to the same things are equal to one another. So here we can write from equation 1 and 2, angle 1 plus angle 2 plus angle 3 is equal to angle 3 plus angle 4. In both the direction or both the side you can see angle 3 present, so we can cancel angle 3 to angle 3. So our result, angle 1 plus angle 2 is equal to angle 4, and this is our target. Okay, hence proved. So this theorem is also very easy. Now we will do exercise questions. You can see in your NCERT book, page number 107, exercise 6.3 and question number 1. Question number 1 says figure 6.39. So first of all, we will draw the figure 6.39. So here is the figure. T, Q, R, P and S, and this angle is 135 degree, this one is 110 degree. Okay, and question says side Q, P and RQ of triangle are produced to S and T if, so given kya diya hai, given angle SPR is equal to 135 degree and angle PQT is equal to 110 degree. Okay, and to find angle PRQ, question mark. चलिए करते हैं. So first of all we will find PRQ in diagram. So where is PRQ? PRQ is here. So we need to find this angle. Okay, if you want to put here x, so you can also put. Look, how can we do this? Okay, initially we have seen two theorems, angle sum property of theorem. It means theorem 6.7 and 6.8. So we have to use both the theorem to prove or solve this question. So you can see here, if you will consider this angle, this interior angle, okay, so both the angle form
linear pair axiom. So both the angle is equal to 180 degree, so it becomes 70 degree. अगर ये 70 degree है तो एंगल R ये दोनों मिलकर किसके बराबर होगा, 135 के, किस प्रॉपर्टी से, थियरम 6.8 वाली प्रॉपर्टी से. ओके, मीन्स एक्सटीरियर एंगल इज इक्वल टू द सम ऑफ टू अपोजिट इंटीरियर एंगल ऑफ द ट्राइंगल. सो लेट्स सी कैसे करेंगे हम लोग. इसको मैं एंगल 1 मान लेता हूँ, इसको मैं एंगल 2 मान लेता हूँ. ओके, सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल फाइंड एंगल 2. सो नाउ वी कैन राइट हियर एंगल 2 प्लस 110 डिग्री इज इक्वल टू 180 डिग्री बाय विच प्रॉपर्टी, बाय लीनियर पेयर एक्सियम. लीनियर पेयर कहता है कि एक ही रेखा पर बने दो एंगल और दो से ज़्यादा एंगल जो है 180 डिग्री के होंगे. ओके, से इक्वेशन, वेट, सो वी कैन फाइंड एंगल 2. एंगल 2 इज इक्वल टू 180 डिग्री माइनस 110 डिग्री, इट गिव अस 70 डिग्री. सो द वैल्यू ऑफ एंगल 2 इज 70 डिग्री. ओके, नाउ वी नीड टू फाइंड एंगल 1. लेट्स सी हाउ कैन वी फाइंड. हियर वी कैन ऑल्सो राइट एंगल 1 प्लस एंगल 2 इज इक्वल टू 135 डिग्री बाई विच प्रॉपर्टी, बाई थियरम 6.8 और बाई एक्सटेरियर एंगल प्रॉपर्टी ऑफ ट्राइंगल. एक्सटेरियर एंगल प्रॉपर्टी ऑफ ट्राइंगल. ओके, प्रॉपर्टी ऑफ ट्राइंगल. नाउ व्हाट इज द वैल्यू ऑफ एंगल 2. सो एंगल 1, एंगल 1 इज एंगल पी आर क्यू. सो वी कैन राइट हियर एंगल पी आर क्यू प्लस एंगल 2. एंगल 2 इज 70 डिग्री इज इक्वल टू 135. सो हियर वी कैन फाइंड एंगल पी आर क्यू इज इक्वल टू 135 माइनस 70 डिग्री. सो इट बिकम्स 65 डिग्री. ओके, दिस इज अवर रिजल्ट. आई होप यू अंडरस्टूड. नाउ क्वेश्चन नंबर 2. इन फिगर 6.40, सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल ड्रॉ द फिगर. सो फिगर इज लाइक दिस. ओके, हियर इज ओ, एक्स, वाई एंड जेड, दैट इज 54 डिग्री. This one is 62 degree. Okay, and we need to find this one. So let's see what question says. If in figure angle x, given that angle x is equal to 62 degree, angle xyz is equal to 54 degree, and if yo and zo are the bisector of angle xyz and xzy, bisector का मतलब दो बराबर भागों में बांटना. इसका मतलब कि इन दोनों angles को yo and zo जो है दो बराबर भागों में बांट रहा है, तो यहाँ से हम इसको symbolize कर सकते हैं. इसका मतलब अगर हम इसको एंगल ए मानते हैं तो ये भी हमारा ए होगा, अगर इसको एंगल बी मानते हैं तो ये भी हमारा बी होगा. ओके, चलिए देखते हैं. फिर इसके बाद क्या कह रहा है, रिस्पेक्टिवली ऑफ ट्राइंगल. तो टू फाइंड एंगल ओ जेड वाई एंड एंगल वाई ओ जेड, ये दो एंगल हम लोगों को पता करना है. तो ओ जेड वाई, वेयर इज ओ जेड वाई, इट मीन्स एंगल बी हमको पता करना है. और दूसरा क्या था, वाई ओ जेड, तो वाई ओ जेड इट मीन्स ये पता करना, इसको मान लेते हैं एंगल सी, है ना. इस तरीके से किसी वेरिएबल के थ्रू अगर आप रिप्रेजेंट करेंगे तो लिखने में आपको आसानी होगी. चलिए करते हैं. सबसे पहले हम एंगल जेड पता करते हैं. एज वी नो इन प्रूफ, इन ट्राइंगल एक्स वाई जेड वी कैन राइट
एंगल एक्स वाई जेड प्लस एंगल वाई एक्स जेड प्लस एंगल एक्स जेड वाई इज इक्वल टू 180 डिग्री बाय विच प्रॉपर्टी बाय एंगल सम प्रॉपर्टी ऑफ ट्राइंगल ओके एज वी नो एक्स वाई जेड व्हाट इज एक्स वाई जेड एक्स वाई जेड इज 54 डिग्री वाई एक्स जेड इज 62 डिग्री एंड एंगल एक्स जेड वाई वी नीड टू फाइंड सो देयरफोर एंगल एक्स जेड वाई इज इक्वल टू 180 माइनस ये दोनों ऐड होकर उधर जाएगा तो कितना हो जाएगा 116 डिग्री सो सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या आएगा 64 डिग्री ओके 64 डिग्री नाउ वी आर गोइंग बिकॉज आवर टारगेट इज टू फाइंड ओ जेड वाई इट मीन्स एंगल बी एंड एंगल सी सो हाउ कैन वी फाइंड एंगल बी दिस इज वेरी इजी इट हैज़ गिवेन ही ओ जेड बाइसेक्ट एंगल एक्स जेड वाई ओके लाइन ओ जेड और जेड ओ bisects angle x z y so therefore we can write angle b or angle b 2 angle b plus angle b y because both are equal so here we can write angle b plus angle b is equal to angle x z y ye x z y pure angle ke barabar so here we can write 2 angle B is equal to the value of XZY is 64. So angle B is equal to 64 by 2, 32 degree. Okay. Our angle B हमारा क्या है? OZY है. तो यहाँ हम लिख सकते हैं angle OZY. I hope कि आपको समझ में आ गया होगा. अभी next की तरफ चलते. C को निकालना है हमको. तो OY Z भी एक ट्राइंगल बना रहा है तो हमने B निकाल लिया तो हमें A भी निकालना पड़ेगा तब हम एंगल सम प्रॉपर्टी ऑफ ट्राइंगल से C निकाल सकते हैं चलिए A निकाल लेते हैं तो A को हम क्या लिख सकते हैं A को हम लिख सकते हैं से इक्वेशन वन A को हम लिख सकते हैं एंगल A प्लस एंगल A इज इक्वल टू एंगल XYZ ओके सो 2 एंगल ए इज इक्वल टू 54 डिग्री सो एंगल ए इज इक्वल टू 54 बाई 2 इज इक्वल टू 27 डिग्री ओके नाउ वी कैन फाइंड एंगल सी दिस इज सेकंड पार्ट इन थर्ड पार्ट वी कैन राइट एंगल ए प्लस एंगल बी प्लस एंगल सी इज इक्वल टू 180 डिग्री व्हाई बिकॉज एंगल सम प्रॉपर्टी ऑफ ट्राइंगल आप देख सकते हैं ओ वाई जेड क्या बना रहा है ट्राइंगल बना रहा है तो ए और बी की वैल्यू आप निकाल चुके हैं सो देयरफॉर 32 डिग्री प्लस 27 डिग्री प्लस एंगल सी इज इक्वल टू 180 डिग्री सो एंगल सी को हम क्या लिख सकते हैं वाई ओ जेड सो एंगल वाई ओ जेड इज इक्वल टू 180 डिग्री माइनस ये दोनों ऐड होकर उधर जाएगा तो क्या होगा 59 डिग्री सो रिजल्ट बिकम 121 डिग्री ओके आई होप यू अंडरस्टूड नाउ क्वेश्चन नंबर 3 इज ईजी यू विल ट्राई टू डू नाउ वी आर गोइंग टू डू क्वेश्चन नंबर 4 क्वेश्चन नंबर 4 सेज इन फिगर 6.42 पी क्यू एंड आर एस इंटरसेक्ट एट पी ओके पी क्यू एंड आर एस इंटरसेक्ट एट पी such that angle PRT तो given में हम लिख लेंगे given angle PRT is equal to 40 degree angle RPT is equal to 95 degree and angle TSQ is equal to 75 degree okay और हमें पता क्या करना है टू फाइंड एंगल एस क्यू टी सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल फाइंड दिस एंगल इन डायग्राम वी विल ऑब्जर्व इट वेयर इट इज सिचुएटेड सो एंगल एस क्यू टी यू कैन सी हियर एस क्यू टी सो दिस एंगल इज हियर ओके सो इसको कैसे पता करेंगे तो सबसे पहली चीज़ होती है
कि डायग्राम पर ही सॉल्व कर लेना। ये दो एंगल आपको मालूम है, आप देख सकते हैं यहाँ पर पी आर टी एक ट्राइंगल बना रहा है, तो पी आर टी अगर ये ट्राइंगल बनाएगा तो तीसरा एंगल इस ट्राइंगल का हम एंगल सम प्रॉपर्टी से निकाल सकते हैं। मान लीजिए ये एंगल ए है, ओके, तो फिर हम दूसरे ट्राइंगल में आते हैं क्यू टी एस, क्यू टी एस में, और ये एंगल इस एंगल का क्या होगा अल्ट, है ना, वर्टिकली अपोजिट एंगल, तो ये भी एंगल क्या होगा ए होगा, इसको भी हम क्या मान लेते हैं ए मान लेते हैं, और इस एंगल को हम जो पता करना है क्या मान लेते हैं बी मान लेते हैं, कुछ वेरिएबल से इंडिकेट कर देते हैं। चलिए करते हैं, ओके, सो इसको पता करना है, इसको हम लोग एंगल बी भी कह सकते हैं। सबसे पहले प्रूफ में हम क्या लिखेंगे, इन ट्राइंगल पी आर टी, ओके, इन ट्राइंगल पी आर टी एंगल ए प्लस 95 डिग्री प्लस 40 डिग्री इज इक्वल टू 180 डिग्री बाय विच प्रॉपर्टी, एंगल सम प्रॉपर्टी ऑफ ट्राइंगल, ओके, सो एंगल ए इज इक्वल टू 180 माइनस 135, इट मीन्स 45 डिग्री, तो एंगल ए की वैल्यू आ गई आपकी 45, ओके, सो हियर अगर एंगल ए यहाँ पर 45 है तो ये भी एंगल हमारा 45 डिग्री होगा बाय वर्टिकली अपोजिट एंगल, ओके, यू कैन शो इफ़ यू वांट, अदरवाइज नो नीड बिकॉज यू हैव शोन ऑन द फिगर, ओके, सो लुक हियर हाउ कैन यू शो इन ट्राइंगल क्यू टी एस और क्यू एस टी, ओके, क्यू एस टी एंगल क्यू टी एस इज इक्वल टू एंगल पी टी आर इज इक्वल टू एंगल ए इज इक्वल टू 45 डिग्री, तो हमने यहाँ शो कर दिया किस रूल से ये हो जाएगा बाई वर्टिकली अपोजिट एंगल, ओके, नाउ अभी इन सभी एंगल्स को सम कर देते हैं, एंगल ए प्लस एंगल बी प्लस 75 डिग्री इज इक्वल टू 180 डिग्री बाय सेम रीज़न, व्हाट इज़ द रीज़न, एंगल सम प्रॉपर्टी ऑफ ट्राइंगल, एंगल ए आप पता कर चुके हैं 45 डिग्री, एंगल बी आपने कंसीडर किया है इसको एस क्यू टी को प्लस 75 डिग्री इज इक्वल टू 180 डिग्री, सो एंगल एस क्यू टी इज इक्वल टू 180 डिग्री माइनस, इन दोनों को ऐड करके आप ट्रांसपोज कर देंगे तो कितना हो जाएगा 120 डिग्री, इट गिव अस 60 डिग्री, ओके, सो दिस इज अवर रिजल्ट, आई होप यू अंडरस्टूड, दिस इज वेरी इजी क्वेश्चन। नाउ दिस इज क्वेश्चन नंबर 5, क्वेश्चन नंबर 5 सेज द गिवन थिंग इज पी क्यू इज परपेंडिकुलर ऑन पी एस, ओके, तो पी क्यू जो है परपेंडिकुलर है पी एस पी, इसका मतलब ये 90 डिग्री बनाएगा, ओके, फिर क्या बोल रहा है, फिर कह रहा है पी क्यू इज ऑल्सो पैरेलल टू एस आर, पी क्यू इज पैरेलल टू एस आर, इट मीन्स हम सिम्बलाइज कर देंगे ये पैरेलल है, इसके बाद एंगल एस क्यू आर इज इक्वल टू 28 डिग्री दिया हुआ है एंड एंगल क्यू आर टी इज इक्वल टू 65 डिग्री, क्या पता करने को बोल रहा है, फाइंड द वैल्यू ऑफ एंगल एक्स एंड वाई, टू फाइंड एंगल एक्स एंड एंगल वाई, ओके, चलिए देखते हैं। सबसे पहली चीज़ आप डायग्राम को कंसिडर करेंगे, उसको ऑब्जर्व करेंगे, जब तक आप उसका ऑब्जर्वेशन नहीं करेंगे आपको क्लियर नहीं होगा। जैसा कि आप देख सकते हैं पी क्यू और एस टी पैरेलल है और क्यू आर इस पर क्या है ट्रांसवर्सल है, तो ये पूरा एंगल इस पूरे एंगल के बराबर होगा, ये पूरा एंगल ये इस पूरे एंगल के बराबर होगा, किस प्रॉपर्टी से, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल प्रॉपर्टी से, तो यहाँ हम दिखा सकते हैं प्रूफ में पी क्यू इज पैरेलल टू एस टी एंड क्यू आर इज ट्रांसवर्सल, सो देयरफॉर वी कैन राइट एंगल एक्स प्लस 28 डिग्री इज इक्वल टू 65 डिग्री, ओके, बाय विच प्रॉपर्टी, बाय अल्टरनेट इंटीरियर एंगल प्रॉपर्टी,
सो यहाँ से एंगल एक्स निकल जाएगा, सो 65 डिग्री माइनस 28 डिग्री, सो एंगल एक्स इज इक्वल टू आप सब्ट्रैक्ट कर लेंगे तो क्या आ जाएगा 37 डिग्री। ओके 37 डिग्री। सिमिलरली आप वाई निकाल लेंगे, अब आपके पास एक्स की वैल्यू मौजूद है तो और एक 90 डिग्री है, तो इस ट्रायंगल में आप जो है एंगल सम प्रॉपर्टी से वाई की वैल्यू निकाल सकते हैं। लिखेंगे इन ट्रायंगल PQS, आप चाहें तो रिप्रेजेंट कर सकते हैं एंगल एक्स प्लस एंगल वाई प्लस 90 डिग्री इज इक्वल टू 180 डिग्री बाई विच प्रॉपर्टी, बाई एंगल सम प्रॉपर्टी ऑफ ट्राइंगल। ओके सो व्हाट इज द वैल्यू ऑफ एक्स, यू हैव फाउंड एंड ऑब्टेन 37 डिग्री प्लस एंगल वाई प्लस 90 डिग्री इज इक्वल टू 180 डिग्री। सो नाउ एंगल वाई इज इक्वल टू 180 डिग्री माइनस 90 और 37 127 डिग्री, तो आप इसे सब्ट्रैक्ट करेंगे तो एंगल वाई की वैल्यू क्या आ जाएगी भाई, एंगल वाई की वैल्यू आ जाएगी आपकी 53 डिग्री। ओके सो आई होप यू अंडरस्टूड। नाउ दिस इज लास्ट क्वेश्चन ऑफ दिस चैप्टर। इन फिगर, इन गिवन फिगर द साइड क्यू आर ऑफ द ट्राइंगल पी क्यू आर इज प्रोड्यूस्ड टू अ पॉइंट एस। If the bisector of angle PQR and angle PRS meet at a point T, then prove that. तो हमें प्रूफ क्या करना है, एंगल टू प्रूव एंगल QTR is equal to half of angle QPR. Okay. ये पूरा एक्सरसाइज बेस्ड था पिछले दो थियरम पे, थियरम 6.7 एंड थियरम 6.8। ओके तो इन दोनों पे फोकस करेंगे हम, देखेंगे क्यू टी आर कहाँ पे है हमारा, क्यू टी आर ये एंगल है और क्यू पी आर किधर है, क्यू पी आर हमारा ये एंगल। ओके चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जो शुरू करना है आपको यहाँ पर एक्सटेरियर एंगल से शुरू करना है, उसको लेकर आपको चलना है। तो इसमें एक्सटेरियर एंगल सबसे पहले कौन सा होगा, सबसे पहले एक्सटेरियर एंगल आपका होगा ये एंगल पी आर एस, किसका एक्सटेरियर होगा पी क्यू आर ट्राइंगल का होगा, ठीक है। सो लेट्स सी हाउ कैन वी राइट, वी कैन राइट इट एंगल पी आर एस। ओके पी आर एस, तो सबसे पहले आप चाहें तो ट्राइंगल लिख सकते हैं प्रूफ में, इन ट्राइंगल पी क्यू आर एंगल पी आर एस इज इक्वल टू एंगल पी क्यू आर प्लस एंगल क्यू पी आर। ओके किस प्रॉपर्टी से, एक्सटेरियर एंगल प्रॉपर्टी ऑफ ट्राइंगल, ये एक्सटेरियर एंगल है तो एक्सटेरियर एंगल प्रॉपर्टी ऑफ ट्राइंगल क्या बोलता है, एक्सटेरियर एंगल ऑफ एनी ट्राइंगल इज इक्वल टू द सम ऑफ टू अपोजिट इंटीरियर एंगल। तो हमने इन दोनों के सम का अपोजिट दिखा दिया। ओके नाउ व्हाट विल यू डू, दिस इज़ वेरी इजी। पी आर एस आप देख सकते हैं दो भागों में बटा है, पी आर एस पी आर टी एंड टी आर एस, तो पी आर एस को हम क्या लिख सकते हैं 2 TRS, क्योंकि हमें किससे मतलब है, दूसरे ट्राइंगल से, और दूसरे ट्राइंगल का एक्सटेरियर एंगल कौन सा है, टी आर एस है। ओके तो हम यहाँ लिख सकते हैं एंगल पी आर एस को 2 angle TRS, क्यों, क्योंकि ये दोनों एंगल इक्वल दिए हुए हैं और हमको नीड एक्सटेरियर एंगल की है, तो टी आर एस हमने इसको लिख लिया। ओके पी क्यू आर आप देखें किधर है, पी क्यू आर, तो पी क्यू आर भी यहाँ पर दो एंगल्स में है बटे हुए, दोनों इक्वल हैं, तो हम इस पी क्यू आर को क्या लिख सकते हैं, टी क्यू आर कितने टाइम्स 2 angle TQR प्लस एंगल क्यू पी आर, क्यू पी आर को टच नहीं करना है क्योंकि क्यू पी आर हमारा रिजल्ट में आना है। ओके अभी फिर से फोकस कीजिए आप,
अब हम बात करते हैं ट्राइंगल TQR की, तो इस ट्राइंगल का एक्सटेरियर एंगल कौन सा है? TRS। तो TRS फिर इन दोनों के सम के बराबर होगा। ओके, सो यहाँ हम लिख सकते हैं 2 इनसाइड द ब्रैकेट TRS को हम रिप्लेस करेंगे इन दोनों एंगल से। ओके, आप चाहें तो इसको इक्वेशन 1 बनाकर छोड़ दें और पहले उसको दिखा दें। इन ट्राइंगल TQR एंगल TRS इज इक्वल टू एंगल TQR प्लस एंगल QTR, ओके, बाई एक्सटेरियर एंगल प्रॉपर्टी ऑफ ट्राइंगल। ओके, अभी आप देख सकते हैं TRS को अब हम रिप्लेस कर सकते हैं इससे, इसको इक्वेशन 2 बोल दें। फ्रॉम इक्वेशन वन एंड टू तो TRS की जगह हम ये दोनों एंगल लिख सकते हैं। ओके, सो 2 ब्रैकेट में TRS को रिप्लेस करेंगे हम एंगल TQR प्लस एंगल QTR, और आगे का सेम रहेगा, 2 एंगल TQR प्लस एंगल QPR, 2 से दोनों में मल्टीप्लाई होगा, सो 2 एंगल TQR प्लस 2 एंगल QTR इज इक्वल टू 2 एंगल TQR प्लस एंगल QPR। तो आप देख सकते हैं दोनों साइड आपको क्या मिल रहा है, TQR 2 टाइम्स है, तो कैंसिल हो जाएगा, बचा क्या, 2 एंगल QTR इज इक्वल टू एंगल QPR, 2 ट्रांसफ़र कर दीजिए आप, सो एंगल QTR इज इक्वल टू हाफ ऑफ एंगल QPR। ओके, इसी बात को हम लोगों को प्रूफ करना था, हेंस प्रूफ। आई होप यू अंडरस्टूड। ओके, सो इसी के साथ ये चैप्टर कंप्लीट होता है, और जिस भी बच्चे को प्रॉब्लम फेस होती है तो वो मुझसे कांटेक्ट कर सकता है। थैंक यू फॉर वॉचिंग।